औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुरानी ज़ाइफ चैनल पर तमाम नाजरीन को खुश आमदीद। नाजरीन, काली खांसी एक नामुराद मर्ज है और बच्चों को बिलखसूस बेहद परेशान करती है। ऐसे में इससे शिफाए कामिला के लिए बहुत मुफीद और मुजर्रब वजीफा हाजिर है। वजीफा इस तरह है कि सूरतुल गाशिया 3 बार पानी पर दम करके मरीज को पिलाएं और इस सूरत मुबारका को लिख कर गले में पहनने से काली खांसी खत्म हो जाएगी। नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो के नीचे सुर्ख बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी नई आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अल्लाह हाफिज।